इससे हाँ इससे निकलने का भाई पूरा प्रयास करेंगे। कैची धाम से वापस आने के बाद हम हैं इस टाइम नैनीताल के चौक पर, जो बिल्कुल मेन सेंटर है। और भाई कल सुबह से आप तैयार हैं ना, नई चीज़ें देखने को मिली। गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। भाई अभी सुबह उठ के फ्रेश व्रेश होके निकले हैं यहाँ से 13 पॉइंट के लिए। ये होटल था भाई अपना, इसमें रुक रहे थे। अभी हमने गाड़ी बुक करी है जो कि हमें 13 पॉइंट घुमाएगी, ठीक है। और जैसे जैसे अब आगे आगे बढ़ते रहेंगे मैं आपको अपडेट देता रहूँगा, ठीक है भाई। चलो अब निकलते हैं यहाँ से भाई। बोले शंकर भगवान की जय। तो निकल चुके हैं हम अपनी 14-15 पॉइंट की राइड पे। अब क्या नाम है? सादाब। तो सादाब ताऊ हमें दिखाएंगे सुसाइड पॉइंट। तो जिसका हमारे मन करेगा सुसाइड करने का वो वहाँ पर नहीं करेगा, तो वहाँ पर नहीं करेगा, अपने घर पे जाकर सोच लेगा भाई। पॉइंट दिखा देंगे, अगली गाड़ी करके आ जाएगा सादाब ताऊ को लेके। ताऊ को बॉडी भी तो पूछानी पड़ेगी। बहुत बढ़िया दिखेगा। माल रोड से होके जा रहे हैं, आएंगे भाई। अभी पहले घूम लें। बोटिंग तो ये हो रही भाई। ये ऐसे नहीं, पहले तो ये बोल रहे थे ना कि अंग्रेजों का है कि ऊपर पहले अंग्रेजों का ही था। अच्छा अच्छा। उस रोड में उनके टाइम पर उस रोड पर कोई नहीं चल सकता था। ऊपर वाली में बल्कि ये वाली में चलते थे। ये पैदल का बना हुआ था। अच्छा अच्छा, ये वाला। ये तीसरा जो है हाँ इसमें चलते थे। इंडियंस वहाँ चलते थे। हाँ इंडियंस यहाँ चलते थे, वो वहाँ चलते थे। अब तो अंग्रेज को हम चला रहे, डबल पैसे दे गए हैं। पहाड़ी भाषा की लैंग्वेज। तो ये पहाड़ी लैंग्वेज में बोलते हैं भाई मल्ली ताल तल्ली ताल। अच्छा ये है मोनेस्ट्री है ना, तिब्बत मार्केट। तो फर्स्ट वाले पॉइंट पे आ गए हम, इको केव पार्क में। इसका अभी टिकट लेना पड़ेगा करीबन 100 रुपये पर पर्सन। कितनी दूर होगा यहाँ से? अच्छा अच्छा अच्छा। तो पहले आपको जाना है टाइगर केव में, यहाँ से नीचे उतर के, ठीक है। और यहाँ पे ना साउंड आपको आती रहेगी टाइगर की। वो खाली देखो आपको साउंड आ रही होगी। ये टाइगर केव। आपको आवाज़ आ रही है? बहुत अच्छी आवाज़ आ रही होगी। टाइगर हो भी सकता है, नहीं भी यहाँ पे। चलो भाई चलते हैं इसके अंदर, ठीक है। यहाँ ना साउंड लगी हुई है टाइगर की भाई। बहुत थोड़ा संभल के आपको आना पड़ेगा, लगने का डर है। अब ये बनाई क्यों है ये तो पता नहीं भाई, कि इसमें कभी रहता होगा टाइगर वगैरह। अच्छा ये आप कभी जाओगे ऋषिकेश तो आपको क्या नाम, अच्छा इसमें ना 100 रुपीज़ का पर पर्सन का टिकट है। और आपको ऐसा इसका व्यू मिलेगा। तो थोड़ा सा आपको बस इसमें देखना ये है कि बस यही देखना है इसमें कि इसमें जो है ना दिक्कत ये आ रही है कि ये ना नुकीले पत्थर हैं। अगर सर में लग गए ना, बहुत खतरनाक है। अब हम निकल रहे हैं यहाँ से भैया। आप लोगों के लिए भाई मैं वीडियो बना रहा हूँ प्लीज़। और हाँ, इससे निकलने के बाद कुछ और भी है। अब निकल चुके हैं यहाँ से, ये एग्जिट हो गया यहाँ से। पैंथर को ना गए तो पैंथर में भी चलेंगे। तो ये भाई पैंथर केव में चल रहे हैं। ये वाली पैंथर केव नीचे, इसमें उतरना है
भाई प्रवीण फ़ोन लेके जाइए। सेकंड है पोर्क्यूपाइन केव। अरे वो जो ये सिंह गांव में सिंह बोलते हैं, गांव में इसे सिंह बोलते हैं भाई, लोकल लैंग्वेज में से बोलते हैं सिंह। तो अभी इसमें से निकलेंगे, आ जाओ भाई। मोटा आदमी से ना निकला जा भाई इसमें से, ये कुछ ज्यादा ही है। हाँ। ये कुछ ज्यादा बड़ी वो है, मतलब थोड़ी सी नेड़ी है, देखो ऐसे इसमें से निकलना पड़ेगा। आजा आजा, ये है भाई, आ जाओ भाई। है देखो छोटी छोटी, मतलब ज्यादा बड़ी नहीं है। यू बैट्स के भाई, चलेगा क्या? यार थक गए भाई। मतलब भाई अभी नहीं है हिम्मत, इसमें छोटी छोटी है यार, इसमें पीछे से लग जाता है ये, लेकिन एक बार का एडवेंचर ठीक है। आ जाओ, जो तेरी बैक साइड आती है ना भैया टी मोमोज आ जाओ। हाँ जो तेरी बैक साइड आती है उसको हम लेने में छोटा। मैं आ रहा हूँ उधर को। ये भाई यहाँ से निकल ले, कहाँ से? ये ऊपर आएगा यहाँ से। वो हाँ भाई, हम निकलने का प्रयास करेंगे यहाँ से, क्योंकि अभी 3-4 लोग तो इस वजह से वापस चले गए, बिकॉज ये यहाँ पे ना बिल्कुल ब्लॉक है, बिल्कुल ब्लॉक है। ओ भाई सीधे वाले पैर रख उधर, ओ भाई ओ भाई तेरी। लेफ्ट वाले को पीछे लेके जा। हाँ नहीं हो जाएगा, नहीं हाँ ठीक है, हो जाएगा। और नीचे से निकल रहा है। तो फाइनली पता हो क्या रहा है, ये बिल्कुल स्लिपरी वो है स्टोन, और बड़ा है काफ़ी, और नीचे ना बहुत स्लिपरी वो है सीढ़ियाँ। तो भाई एक बार तो चोट लगने से बच गई। चलो मैं निकलता हूँ यहाँ से भाई। आपको बस इतना करना है, थोड़ी सी हिम्मत आपको करनी पड़ेगी भाई, ठीक है। आपका एक और पॉइंट है ऐसे ही, और यार ये तो कुछ ज़्यादा ही है, कोई बात नहीं राहुल, इस पे तो मैं भी स्लिप कर गया। कोई बात नहीं। भाई को आदत है पेड़ पे भाई बहुत कई डंडा खेलने, गांव की लैंग्वेज में है। यहाँ से हम, ये ब्लॉक है, इसके टॉप के आए हैं, ठीक है। अभी मैं यहाँ से निकल रहा हूँ। ये भी है कुछ, पता नहीं क्या है, अभी मैं निकल रहा हूँ भाई। भाई बहुत ही खतरनाक है ये तो बहुत खतरनाक है भाई। मतलब इसमें से बहुत लोगों ने ये वाली केव, तो भाई केव्स जो है ये है ये। चलो अब थोड़ा सा रेस्ट करते हैं, ऊपर देखते हैं क्या है ऊपर। भाई फीता भी खुल गया, ऐसे फट जाइए। आ जाओ। साइकिलिंग है ये यहाँ पे, साइकिल पे बैठ के वहाँ इतनी दूर जाना है बस, चला के वो। ये सब हमने घूम लिया, साइकिलिंग भी कर ली हमारे एक साथी ने। अब यहाँ से हम निकलते हैं, क्योंकि यार बहुत ज़्यादा टाइम लग गया इधर भी। यहाँ से एग्जिट है, यहाँ से एग्जिट करोगे, आपके वेलकम के लिए टेंपल रन वाला है। टेंपल रन नहीं है ये वो है यार, एक मूवी का सीन है ये, किसी मूवी में था ये खुद थका हुआ सा नहीं लग रहा है बैठ बैठ के।